क्या आपको कभी ऐसा हुआ है कि किसी को जम्हाई लेते देख आपको भी आ गई? जब हमारा दिमाग थक जाता है या ज्यादा गर्म हो जाता है तो यॉर्निंग इसे ठंडा करने का तरीका है। यॉर्निंग से हम ज्यादा ऑक्सीजन लेते हैं, जिससे थकान कम होती है और हम ज्यादा अलर्ट हो जाते हैं। अगर आप किसी को जम्हाई लेते देखते हैं तो आपको भी क्यों आती है? क्योंकि हमारा दिमाग दूसरों की नकल करता है। सिर्फ इंसान ही नहीं, कुत्ते, बिल्लियां और यहाँ तक कि शेर भी यॉर्निंग करते हैं। अब जब मैंने यॉर्निंग के बारे में बताया, क्या आपको भी जम्हाई आ रही है? कमेंट में बताइए।